बच्चों ये क्या, ये तो दोनों जेसीबी में मारपीट लगा दिया है, ये तो झगड़ा कर रहे हैं। अरे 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 तुम लोग दोनों दोस्त हो, तुम दोनों जेसीबी हो, तुम लोग कहीं पर रहो। अरे वाह, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे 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 ये क्या, ये दोनों तो अपने आप में ये दोनों घमंडी हो गए हैं, ये तो मारपीट करते जा रहे हैं। अरे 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 बचाओ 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 बचाओ, हेल्प मी। ये वाला जेसीबी तो ये वाला जेसीबी का पहिया तोड़ दिया। अरे अरे ये क्या हो गया। चलो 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 चलो, तुम भी मारो इसे, मारो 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 इसे मारो। अरे वाह, बहुत बढ़िया। ये हो वाह। अरे रे ये क्या है, तो घोड़ा गाड़ी है। अरे वाह, अरे रे तो पलट गया। बच्चों बच्चों हो बच्चों लाला। अरे अरे ये तो घोड़ा सीधा हो गया। अरे अरे कोई बात नहीं कोई बात नहीं, मारो जेसीबी को। अरे वाह बहुत बढ़िया। अरे अरे ये क्या है, तो स्कूटर वाला गुड्डा है। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे अरे स्कूटर वाला गुड्डे तुम कहाँ जा रहे हो। अरे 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 तुम जहाँ भी जा रहे हो जल्दी से जाओ यहाँ से, जैसे भी लोग मारपीट लगा दिए हैं। अरे अरे ये क्या, यहाँ पर चिंटू रो क्यों रहा है। अरे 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 चिंटू तुम रो क्यों रहे हो। मेरा गाड़ी को सब हेल्प मार के तुम तोड़ दिया है, स्पाइडरमैन भी है और कैप्टन अमेरिका मेरा गाड़ी को तोड़ दिया है। अरे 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 मेरा गाड़ी को देख लीजिए किस तरह से तोड़ दिया है बच्चों। अरे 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 ये तो स्पाइडरमैन है, ये तो अपने साथ ये गाड़ी का टुकड़ा ले जा रहा है। अरे ये कैप्टन अमेरिका, ये तो टायर ले जा रहा है गाड़ी का। अरे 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 पूरा गाड़ी को ये तो सत्यानाश कर दिया तोड़ करके। अरे बच्चों ये क्या, ये तो पूरा टायर पंक्चर हो गया है। चलो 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 चलो, हम इस तुम्हें नया गाड़ी ला करके दे देंगे। चलो चलो हम देखते कहाँ पर है नया गाड़ी। अरे अरे वाह, चलो चलो चलो, ये चिंटू के लिए डम्फर सही लग रहा है हमें। ये तो बहुत प्यारा है, कच्चा अच्छा है, सबसे अच्छा ही डम्फर लग रहा है हमें। चलो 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 हम दे देंगे उसे। चलो चलो भागो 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 जल्दी से भागो। ले चिंटू तुम्हारे लिए इतना प्यारा सा डम्फर ले आए, ये तो इसका ट्रॉली भी ऊपर होता है। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो चलो चलो। अरे अरे क्या चिंटू, तुम्हारा हाथी को देख लीजिए किस तरह चुड़ैल ने हमला कर दिया है, ये तो ले भाग रही है हाथी को। चलो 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 हम चुड़ैल को जल्दी से मारेंगे। चलो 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 हम कैप्टन अमेरिका को बुला के लाते। अरे अरे कैप्टन अमेरिका मर गया, कोई बात नहीं कोई बात नहीं। अरे ये तो बतख है, ये तो छत के ऊपर क्या कर रही है, हल्क को ढूंढते हैं हम। अरे अरे ये क्या, यहाँ पर तो हल्क किसी ने तो बांध कर झुला दिया है। अरे ऊपर में कौन है देखते हैं। अरे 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 बाप रे ये क्या, ये तो सुपरमैन है। सुपरमैन हल्क के तुम क्यों लटका दिए हो। चलो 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 जल्दी से हल्क को खोलो, तो तुम्हें मार देंगे। अरे वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो चलो हल्क जल्दी से नीचे आओ नीचे आओ। चलो हम इसे खोलते हैं। अरे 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 इसे किस तरह से बना है, चलो खोलते हैं इसे। अरे वाह हल्क को हम खोल दिए हैं। और चुड़ैल आंटी को मारेगा हल्क, मारो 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 मारो, गिराओ नीचे। अरे वाह बहुत बढ़िया हल्क, वहीं पर रहना छत के ऊपर में। और हम चुड़ैल आंटी को जल्दी से फेंक आएंगे वहाँ पर। जल्दी जाओ हाथी जल्दी से जल्दी जाओ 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 जाओ, जाते रहो जाते रहो। घोड़ा है, वाह ये तो चिंटी का घोड़ा है, लेकिन चिंटी कहाँ पर है, यहाँ पर तो है ही नहीं। अरे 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 इतना सारा जहाज कहाँ से आ गया। अरे ये तो यही वाला जहाज है। अरे चिंटी का जहाज है। ये जहाज के पीछे में ये तो ब्लू कलर का गिलहरी है और एक गुलाबी कलर की गिलहरी है चिंटी के पास। अरे अरे तुम लोग कहाँ जा रहे हो सवार होकर के। अरे अरे रुको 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 रुको, पहले चिंटी को भी ले आते हैं हम। चलो चलो चिंटी, अरे अरे गिर गए हो। चलो कोई बात नहीं, हम इसे यहीं पर बैठा देते हैं। अरे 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 तो फिर भी गिर गया, हम इसे यहीं पर बैठा देते हैं, यहाँ पर बैठा देंगे और चिंटी को यहाँ पर सुला देंगे। और जाते रहो जाते रहो। चलो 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 चलो। अरे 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 ये भी पलट गया जहाज, अरे ये भी पलट गया। चलो चलो जल्दी से वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। टाटा बाय बाय।